بسم اللہ الرحمن الرحیم ایاک نعبد و ایاک نستعین. اللہ تیری عبادت کرتا ہوں, تیرے سے مدد مانگتا ہوں. میرے پاکستانی ہوں, آج میں آپ سے جو بات کرنا چاہتا ہوں وہ جو میں نے آج سے 11 مہینے پہلے اپنی کیمپین شروع کی تھی حقیقی آزادی کی, میں پھر سے آپ کو اور میں خاص طور پہ اپنے نوجوانوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ دیکھیں حقیقی آزادی ہوتی کیا ہے. میں کافی آپ کو سمجھا چکا ہوں کیونکہ ایک ملک کا لیڈر ایک باپ کی طرح ہوتا ہے. اس کا کام یہ نہیں ہوتا کہ ووٹس لے کے الیکشن آنا, اس کا کام ہوتا ہے اپنی قوم کی تربیت کرنا. تو میرا ایک تجربہ ہے, 70 سال میری عمر ہے, ساری دنیا میں پھر چکا ہوں. میں نے جس سسٹم کو ہم نے فالو کیا ہوا ہے, جو برطانیہ کا ویسٹ منسٹر ماڈل آف ڈیموکریسی, وہ میں نے بڑے قریب سے دیکھا ہوا ہے کیونکہ میری بڑی زندگی گزری کرکٹ کھیلنے کی وجہ سے انگلینڈ کے اندر, اور میں نے پڑھا بھی پولیٹکس تھا اور پولیٹیکل ہسٹری میرا سبجیکٹ بھی تھا. تو میں صرف آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ میں نے ساری دنیا کے سسٹمز دیکھ کے جب اپنی تحریک شروع کی تھی, آج سے اب تقریباً 27 سال اگلے سال ہو جائیں گے, اس کا میں نے نام رکھا تھا انصاف کی تحریک. انصاف کی تحریک وہ ہے جس کو کہتے ہیں رول آف لا, قانون کی حکمرانی. اور میں نے اس لیے شروع کی تھی کہ میرا ساری دنیا کا تجربہ یہ تھا کہ پاکستان کا مسئلہ ہی صرف ایک ہے, ہمارے انصاف نہیں ہے, ہمارے قانون کی حکمرانی نہیں ہے. ہمارا مسلسل اس ملک میں ایک طبقہ ہے جو قانون کے اوپر بیٹھ جاتا ہے, جو کہتا ہے ہم قانون سے اوپر ہیں. مارشل لاء لگاتے ہیں تو سارا آئین ختم ہو جاتا ہے. پچھلے 60 سال میں آدھا وقت مارشل لاء رہے ہیں. اس کے بعد جب یہ دونوں آئے, یہ دو خاندان آئے, انہوں نے جب لوٹنا شروع کیا تو انہوں نے ایک چیز کہی کہ سب کو پکڑ لو لیکن ہمیں نہ پکڑو کیونکہ ہم قانون کے اوپر ہیں. ابھی بھی وہ جو باہر بھاگا ہوا ہے ملک سے جھوٹ بول کے, اس کی بیٹی جدھر پھر رہی ہے, وہ کیا کہتی پھر رہی ہے, کسی کی جرت کیسے بڑھ رہی کہ ہمارے خلاف کیس کر دیا اور میرے باپ کو یہ کر دیا. وہ یہ نہیں کہتی کہ کیا اس نے قانون توڑا یا نہیں, وہ یہ نہیں بتاتی کہ اربوں روپے کی پراپرٹیز باہر جو اس لندن میں ان کے پاس ہے, ان کے بیٹوں کے پاس ہیں, وہ پیسہ آیا کدھر سے, اس کی بات نہیں کرتی. وہ تو جب پتا نہیں تھا پینما میں کہ کیا انکشاف ہو جانا ہے, تو 2 سال پہلے تو میری لندن تو چھوڑے پاکستان میں بھی کوئی پراپرٹی نہیں ہے. کبھی یہ بات نہیں کرتے کہ ان کا کیا, انہوں نے اس ملک سے ناجائز طریقے سے منی لانڈرنگ کر کے پیسہ باہر بھیجا, اس کے اوپر بات نہیں کرتے. وہ کیوں نہیں کرتے, کیونکہ یہاں عادت پڑ گئی ہے پچھلے 60 سال میں کہ اگر میں طاقتور ہوں تو میں قانون کے اوپر ہوں, مجھے کسی کی ضرورت ہے پکڑنے کی. تو اسی لیے میں نے اپنی پارٹی بنائی تھی آج سے, جس طرح میں نے کہا اب تقریباً 25 اپریل کو 27 سال ہو جائے گا. تو جو پاکستان میں ہو رہا ہے, میں صرف آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں کہ جس ملک کے اندر قانون کی حکمرانی ہوتی ہے وہاں ایسی چیزیں نہیں ہو سکتی, کیونکہ قانون سب سے اوپر ہوتا ہے, کوئی قانون نہیں توڑ سکتا. طاقتور کو یہ اجازت نہیں دیتا اس ملک کا قانون کہ آپ فیصلہ کریں کہ جی آپ ایک دم آئین توڑ دیں. کسی بھی اس ملک جدھر آج خوشحالی ہے, جدھر ہمارے لوگ مر مر کے ویزے لے کے یا کوشش کر کے پیسہ خرچ کر کے باہر جاتے ہیں, وہ کیوں جاتے ہیں؟ کیونکہ وہ خوشحال ملک ہے. وہ خوشحال اس لیے ہیں کہ وہاں انصاف ہے, وہ قانون کی حکمرانی ہے. میں نے اپنے لوگوں کو جب سے میں وزیر اعظم بنا, میں نے یہی سمجھانے کی کوشش کی کہ مدینہ کی ریاست میں میرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قانون کی حکمرانی, عدل اور انصاف قائم کر کے ان کو دنیا کی امامت کروائی. جو بنیاد رکھی تھی ریاست کی وہ عدل اور انصاف پہ رکھی تھی. غربت تھی, پیسہ نہیں تھا, برے حالات تھے, مہاجر آئے ہوئے تھے جن کے پاس سب کچھ چھوڑ کے آ گئے تھے. ادھر اس معاشرے کے اندر انہوں نے سب سے پہلے قانون انصاف قائم کیا, اور بعد میں خوشحالی آئی اور بعد میں وہ ایک عظیم قوم بنے. تو جو قانون کی حکمرانی ہے یا جو انصاف ہے, وہ کرتا کیا ہے؟ وہ انسان کو آزاد کر دیتا ہے,
और आजाद इंसान की परवाज ऊपर होती है। तो ये याद रखें कि जो हकीकी आजादी है, एक तो अंग्रेजों से हमने आजादी ली, अभी 23 मार्च गुजरा है, कल 23 मार्च में क्या हुआ कि बहुत बड़ा एक ख्वाब, एक रेजोल्यूशन पास हुई यही मीनार पाकिस्तान में, जिसको पहले मिंटो पार्क कहते थे, कि हमने एक मुसलमानों के लिए एक ऐसी रियासत बनानी है जो उन असूलों के ऊपर खड़ी होगी जिसके ऊपर पहली मुसलमानों की रियासत मदीना में कायम की गई थी। और उस सबसे पहले जो कायदे आजम हमारे लीडर थे, वो सबसे बड़े कॉन्स्टिट्यूशनलिस्ट थे, वकील थे, कानून की बात करते थे। तो आज मैं सिर्फ आपको बताना चाहता हूं कि जो पाकिस्तान में हो रहा है, हमारे सारे मसले इसलिए हैं कि ताकतवर इस मुल्क के कानून को नहीं मानता, वो अपने आप को कानून से ऊपर समझता है, और इसकी वजह से हम आजाद नहीं हैं, हम गुलाम कौम हैं। आजाद कौमों के अंदर कभी भी कोई आईन तोड़ नहीं सकता। पाकिस्तान का आईन, पाकिस्तान के 5 सुप्रीम कोर्ट के जजेस वाज़े तौर पे कहते हैं कि 90 दिन में इलेक्शन होना है, क्योंकि आईन कहता है। सुप्रीम कोर्ट का काम होता है आईन को इंप्लीमेंट करना, वो अनाउंस करते हैं, इलेक्शन अनाउंस हो जाता है 30 अप्रैल का, कल बैठ के फैसला होता है। इलेक्शन कमीशन कहती है कि नहीं जी, हमने तो, हमारे पास पता नहीं पैसे नहीं है या पता नहीं सिक्योरिटी नहीं है, और हम 8 अक्टूबर पे चले गए। तो ये आजाद कौमों में ये ऐसा नहीं हो सकता। मैं जो आपके पास आज ये बात करने आया हूं, मैं आपको समझाने आया हूं, ये होता है जब कौम गुलाम होती है। क्योंकि जिस मुल्क पे आईन नहीं होता और कानून नहीं होता, वो मुल्क गुलाम बन जाता है। अपने होते हुए यहां हैं पाकिस्तानी ऊपर, लेकिन हम गुलाम हैं, हम आजाद नहीं हैं, और यही रुकावट बनी हुई है हमारी प्रवास में। हम आज बेकारियों की तरह पैसे मांग रहे हैं दुनिया से, दुनिया में जलील हो रहे हैं। आज जरा देखें कि हालात क्या है इस मुल्क के, कि 11 महीने से जब से हुकूमत आई है इंपोर्टेड, जो हमारे ऊपर मुसलत की गई है, आज 6 अब तक लोग आटे की लाइनों के अंदर खड़े मर गए। आज ये हाल है कि पाकिस्तान की तारीख में वो महंगाई आई है, और ये सारे इनकी पहले स्टेटमेंट्स देखें, एक ही चीज ये कहते थे कि जी इमरान खान ने बड़ी महंगाई कर दी। आज पाकिस्तान की तारीख की सबसे ज्यादा महंगाई है, जिसको SPI कहते हैं, जो सेंसिटिव प्राइस इंडेक्स है। उसका मतलब क्या है कि जो खाने पीने की चीजें हैं, जो सेंसिटिव है, जिसपे एक घर में ख्वातीन जानती है कि यू किचन के लिए उन्होंने चीजें खरीदनी है, आटा, ये सारे आज 47% पे पहुंच गया है। 47% पे SPI पहुंच गया, यानी पाकिस्तान की तारीख में सबसे ज्यादा महंगाई है। जब हमारा मुल्क भी टूटा, जब यहां जलजले आए, यहां सब कुछ हुआ, यहां हर कुछ हुआ, लेकिन इस तरह की महंगाई नहीं आई। हमारे दौर में कोरोना आया, सारी दुनिया के अंदर महंगाई थी, इस तरह की महंगाई पाकिस्तान में कभी भी नहीं आई। और आज जो आटा, जो बुनियादी जरूरियात है हर घर की, आटा जो हमारे वक्त पे 55 रुपए किलो पे था, आज कंट्रोल रेट पे 115 पे है, और बाजार में मिल रहा है 155 रुपए पे। कौन सी क्यामत आ गई कि इतने 11 महीने में आटा आसमानों पे पहुंच गया। तो ये किसको इफेक्ट करेगा? ये आम लोगों को इफेक्ट करेगा। तो ये क्या हो रहा है? ये इसलिए हो रहा है कि हमारे मुल्क के अंदर इंसाफ नहीं है। जो भी बड़ा चोरी करे, जो बड़ा डाका मारे, उसको NRO मिल जाता है, या बड़े बड़े कार्टेल्स बने हुए हैं, मिलके कीमतें ऊपर करके पैसा बना देते हैं, उनको पकड़ नहीं सकता हमारा कानून। सारी आवाम गुलाम बनी हुई है थोड़े से तबके की, जो जब चाहे जो मर्जी कर दे। तो मैं सबसे पहले तो ये जो आईन के ऊपर आता हूं कि जो इन्होंने आईन के ऊपर वारदात की है कि जी हम 8 अक्टूबर पे चला गया इलेक्शन, मुझे ये बताएं कि कौन आज गारंटी करेगा कि 8 अक्टूबर को इलेक्शन होगा या नहीं होगा। जब ये वजह दे दी कि जी आज पता नहीं पैसे नहीं है या जो भी है, सिक्योरिटी, कोई भी बहाना तो कोई भी मार सकते हैं, तो क्या गारंटी है कि 8 अक्टूबर को ये नहीं होगा? कौन बताएगा कि, कौन फैसला करेगा कि जी अब इलेक्शन करवाने का माहौल ठीक हो गया? ये कौन फैसला करेगा? जो हम ये अब
इसके ऊपर मैं अपनी सारी लीगल कम्युनिटी को आज कह रहा हूं, मैं अपने सारे वकला को कह रहा हूं, मैं अपने सारे जजेस साहिबान को बड़े रिस्पेक्टफुली कह रहा हूं कि ये है वो डिफाइनिंग मोमेंट पाकिस्तान की तारीख का। अगर इस वक्त हमने ये आईन का कत्ल होने दिया, ये रुकना नहीं है फिर कहीं। सबको याद होना चाहिए कि एक दफा कहा था मैं 90 दिन में इलेक्शन करवा दूंगा और उसके बाद 11 साल तक एक आमरियत के मुल्क उस पर पड़ा रहा था। तो आज भी अगर हम यहां से हटते हैं ये फिर रुकने नहीं लगी बात। और मैं सारी कौम को आज कह रहा हूं, आजाद कौम वो होती है जिधर कानून की हुक्मरानी होती है, रूल ऑफ लॉ होता है। जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है वहां ताकतवर कमजोर के ऊपर हावी हो जाता है किसी भी। अब मैं आपको मिसाल देता हूं, देखें अपने आपके रिश्तेदार होंगे, बर्तानिया में रहते हैं, अमेरिका में रहते हैं, यूरोप में रहते हैं, कभी उनसे पूछे कि क्या वहां उन्होंने कभी कब्जा ग्रुप का नाम सुना है, कभी किसी की प्रॉपर्टी के ऊपर कब्जा हुआ है, किसी ताकतवर ने किया है? नहीं कर सकता, क्योंकि कानून का मतलब होता है कमजोर को ताकतवर से उसकी हिफाजत करना, उसको तहफुज देना। इसको कहते हैं इंसाफ। जब हजरत उमर, हजरत अबू बकर, हजरत अली, उनकी पहली स्टेटमेंट देख लें, जब वो खलीफा बने पहली स्टेटमेंट क्या थी कि कमजोर और ताकतवर को मैं कानून के सामने एक बराबर करूंगा, यानी इंसाफ कायम करूंगा। ये बुनियादी जरूरत होती है कौम की। इंसाफ ही कौमों को आजाद करता है। उन अरबों को जिन्होंने मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक कौम बनाया था, एक कबीलों को मिला के कौम बनाया था जिसने दुनिया की इमामत की थी, उसकी बुनियाद इंसाफ पे रखी गई थी, रूल ऑफ लॉ पे। आज ये जो सारे मुल्क खुशहाल हैं ये सारे रूल ऑफ लॉ है। तो जब आपके मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं है, लोग आजाद नहीं है, सबसे पहले तो मैं ये बता दूं कि कब्जा ग्रुप है। उसके बाद देखें, क्या कभी सुना है कि बर्तानिया के अंदर या यूरोप के अंदर किसी को एनआरओ दिया गया हो, किसी ने पब्लिक का पैसा चोरी किया उसको एनआरओ मिला हो? कभी सुना है? कभी सुना है कि जो आज तहरीक इंसाफ के साथ हो रहा है, रात को पुलिस हमारे लोगों के घरों में घुसती है, पहले इन्होंने 25 में को ये किया, रात के दो दो तीन तीन बजे लोगों के घरों में घुसे, वहां लोगों को उठा के ले गए, वह औरतें थी उनको जलील किया, गालियां निकाली पुलिस ने। अब फिर वही हो रहा है, अब तक 1000 तहरीक इंसाफ के कारकुनों को इन्होंने पकड़ लिया, छापे में मारे हैं। अभी मुल्तान के अंदर वो बेचारे अफतारी पे बैठे हुए थे लोग, पुलिस ने अफतारी पे जाके उठा के ले गए लोगों को। हसान न्याजी मेरा भांजा है, बाहर से पढ़ के आया हुआ है, बड़ी ख्वाब देखता है कि पाकिस्तान के लिए वो मेहनत करना चाहता है, जान मारना चाहता है। उसको जाके पहले तो उसके पास बेल थी, उसको उठा ही नहीं सकते थे, उसको पहले उठाया, फिर उसके ऊपर कोई उन्होंने दफा लगाई, कोई FIR फेक लगा दी, कोई पूछने वाला नहीं, किसी महजब माशरे में ऐसे नहीं होता। फिर उसको उन्होंने जाके ह्यूमिलिएट करने की कोशिश की, जलील करने की कोशिश की, वही कपड़े उतारने का शौक है इनको कि किसी तरह उसको जलील करें, उसको मारें, मारा मूरा। मैं हसान न्याजी और सारे अपने लोगों को बताना चाहता हूं, देखिए हमारा ईमान का हिस्सा है कि इज्जत और जरूरत अल्लाह के हाथ में। जब ये लोग ऐसे करते हैं, ये आपको जलील नहीं करते, ये जो जालिम, जब ये बुजदिल लोग जेलों के अंदर जब लोगों को मारते हैं और ये टॉर्चर करते हैं, ये अपने आप को जलील करते हैं। इनकी जिंदगी में जिल्लत लिखी हुई है, इनको इधर और आखिरत में इनको पूरी सजा मिलेगी इसकी। अंग्रेज के जमाने में जब हम गुलाम थे अंग्रेज के, कभी पॉलिटिकल प्रिजनर्स को इस तरह टॉर्चर नहीं करते थे जो शबाज गिल से किया, जो आजम स्वाती से किया, नंगा करके उनको, जो मीडिया के लोगों से किया, जो जमील फारूकी से किया, जो हमारे सोशल मीडिया के लोगों को पकड़ के नंगा करके मारना, ये कोई महजब माशरे में ऐसे नहीं होता। आजाद मुल्कों के अंदर यह नहीं होता, यह सिर्फ गुलामों के साथ करते हैं। अगर अमेरिका ने कभी किया भी था टॉर्चर तो वो दूसरे मुल्कों में जाके करते थे, अपने मुल्क के कानून को इजाजत नहीं देते थे। गुआंटानामो इसलिए बनाया कि वो अपने मुल्क से बाहर था,
तो उधर जाके उनसे वो चीजें करते थे जो अपने मुल्क के कानून उनको इजाजत नहीं देते थे, प्राय लोगों से भी, फॉरेनर्स को भी इजाजत नहीं देते अपने मुल्क में उनको टॉर्चर करें। हमारे अपने मुल्क में जो पॉलिटिकल प्रेजेंस है और जिस तरह का उनको रवैया रखा हुआ है, यानी मैं कभी अपनी जिंदगी में नहीं सोचता था कि हमारी रियासत इतनी नीचे गिर सकती है। अजरबैजानी नौजवान है, वो सोशल मीडिया का उसको उठा लिया, अभी तक नहीं पता किधर है वो। उसके मां बाप की मुझे मैसेज, उसके भाई बेचारे मुझे मिलने आए, गायब कर दिया उसको। क्या उसका कसूर है? खौफ फैलाने के लिए कि यहां रियासत ऐसी है कि आपको कुछ भी कर सकती है, ताकि सब डर के घर में डर के रहे सारे। शायद हुसैन इंग्लैंड में कामयाब बिजनेसमैन, एक पाकिस्तान की दर्द रखता हुआ कि जी मैं मुल्क के लिए कुछ करना चाहता हूं, वो यहां काम कर रहा था, उसको कल उठा के गायब कर दिया, पता ही नहीं वो किधर है। 1000 कारकुन हमारा इसको जेलों में, उसमें से एक नौजवान है फहद, वो स्पेशल चाइल्ड है, वो जिले शाह की तरह, वो भी एक क्या उसे हम कहें दरवेश है, वो यानी स्पेशल चाइल्ड है, वो मलंग है। उसकी बहनों की मैसेजेस आ रही है कि जी वो 14 से उसको गायब किया हुआ उठा के, या 14 ये जो पूरा किला जबान पाक का किला फतह करने के लिए जो 3 तरफ से हमला हुआ था उसको उठा के ले गए। किसी पाकिस्तानियों किसी आजाद माशरे में ऐसे नहीं होता। ये मकबूजा कश्मीर में कर रहे हैं ऐसे, जो यहां हो रहा है मकबूजा कश्मीर के अंदर इसी तरह लोगों को उठा रहे हैं वहां, जो हम हर रोज मुजम्मत करते हैं और हम कश्मीरियों के साथ इजहार जगजेती करते हैं, इसलिए कि उनसे ये जुल्म हो रहा है, फलस्तीनियों से ये होता है, ये हमारे से हो रहा है यहां। और ऐसा हो रहा है ऐसा खौफ फैलाने के लिए कि सब डर जाए। आमिर मुगल हमारा कारकुन उधर इस्लामाबाद, वो नहीं था घर में, उसके बच्चे को 11 साल के बच्चे को उठा के ले गए। कौन से मुल्क में ये होता है? मैं फिर से पूछता हूं कि कौन से मुल्क में ये होता है? मैं आज अपनी अदलिया को भी कहना चाहता हूं, मैं फिर अपनी लीगल कम्युनिटी को कहना चाहता हूं, आपके ऊपर अल्लाह ने बहुत बड़ी जिम्मेदारी डाली है, क्योंकि आपका काम है हमारे ह्यूमन राइट्स को प्रोटेक्ट करना। और उसके बाद मैं अपने घर का मैं आखिर में आता हूं, इसलिए कि अदालत में मैंने आज जज साहब को अदालत में बताया, मैंने कहा आपने कहा था कि मेरे घर अगर कोई सर्च वारंट लेने आएगा तो वो आपने तय किया कि एक उनका कोई SP पुलिस था और एक हमारा आदमी और वो इकट्ठे सर्च करेंगे। हमने कहा बिस्मिल्लाह। 40 लोगों ने दरवाजा तोड़ के मेरे घर घुसाए, और तब जब मैं ये बता चुका हूं मैं वहां इस्लामाबाद था पेशी के लिए, मेरी बीवी अकेली दीनदार खातून जो दुनिया में जिनका वास्ता नहीं है अपनी जिंदगी गुजारती है, वो अकेली यहां से दरवाजा तोड़ के अंदर घुसे। 40-50 पुलिस वाले कुछ छतों पे चढ़ गए, कुछ यहां बेचारे जो लोग मिले कुछ 4-5 जरा देखे, वो बेचारे मुलाजिम उनको मार मार के, उनकी चीखों की आवाजें आ रही है, किसी का बाजू तोड़ दिया पकड़ के, एक को बेहोश करके वह नाली में फेंक के चले गए। यानी इंसान तो छोड़े, दरिंदे भी ये नहीं करते। और किस कानून के तहत किया? जब अदालत ने बताया हुआ था कि आप जा ही नहीं सकते सर्च वारंट के बगैर, और सर्च वारंट में बताया कि क्या होगा, 2 लोग सिर्फ आएंगे या 40-50 लोग, जो पुलिस वालों ने किया लूट के ले गए, जो चीजें मिली ले गए, वह बेचारे नौकरों की जो मुलाजमों की जो जगह थी वहां चले गए, उनकी चीजें लूट के ले गए, सोशल मीडिया का लड़का था वो अपने कैमरे वो लूट के लेके चले गए। ये हो रहा है इस मुल्क में, ये आजाद मुल्क में नहीं हो सकता। ये गुलामों को ऐसे होता है जिनके भेड़ बकरियों को हमारे कोई राइट्स ही नहीं है। और उसके बाद मैंने ये भी कहा कि मुझे पता कैसे चला कि यहां एक वारदात होने वाली थी। पहले तो मुझे जुडिशियल कॉम्प्लेक्स के अंदर मारने की पूरा प्लान बना हुआ था। हमारे वकील जो अंदर गए, जो थोड़े से लोग थे, उन्होंने वहां बताया कि माहौल ही कुछ और था, वो नामालूम लोगों ने कमरे रखे हुए थे। उसके बाद CTD के कपड़ों के अंदर नामालूम लोगों ने उनके कपड़े पहने हुए थे, वहां रेंजर्स, वहां पुलिस,
और वहां ये हालात थे कि जो हमारे जिन लोगों के नाम लिखे हुए थे कि जिन्होंने वहां मुझे रिप्रेजेंट, जो 10 लोगों ने जाना था, उनमें से शिबली फराज को मारा उन्होंने, वो बेचारे उसकी अभी तक उसकी हड्डी तोड़ दी है, क्रैक कर दिया हिप, शिबली फराज को वो जाके हॉस्पिटल चला गया। हमारा जो उमर सुल्तान था, नाम दिया हुआ है, उसको मारा उसका मुंह के ऊपर नाक, उसकी हड्डी तोड़ दी, कुछ भी नहीं हुआ। अंदर ये हालात थे, मैं नीचे 40 मिनट इंतजार कर रहा हूं, ऊपर से पत्थर मार रही है पुलिस, इश्तियाल दे रही है लोगों को, टेयर गैस कर रही है, मैं वहां इंतजार कर रहा हूं अपनी पेशी के लिए, अंदर घुसता हूं तो वहां और ही माहौल था। तो प्लान बना हुआ था मुझे मारने का, मुझे कैसे पता है, क्योंकि मुझे पुलिस ऑफिसर्स ने बताया क्या प्लान बना हुआ था, वो खुद हैरान थे। इस्लामाबाद का आईजी उसमें शामिल था, उसने उसको पता था और नामालूम अफरादों को पता था, उन्होंने मुझे वहां कत्ल करना था। अल्लाह ने बचाया, कैसे हम वहां, अगर जो हालात थे वो ऐसे थे कि वहां अंदर घुस ही नहीं सकता था, तो हम वापस आ गए। फिर यहां मुझे कैसे पता चला कि इधर प्लान किया हुआ था, मुझे ऐसे पता चला कि मुझे फिर पुलिस के अंदर से लोगों ने बताया, सीनियर्स ने बताया कि यहां क्लैन बनाओ, और यहां आईजी पंजाब इसमें पूरा शामिल था, आईजी इस्लामाबाद और नामालूम अफराद, इन्होंने मिलकर यहां ऑपरेशन करना था। 1000 रेंजर को इन्होंने तैयार किया हुआ है कि जब भी वो फैसला करेंगे तो जनाब किले में फतह करेंगे और फिर मुझे यहां कत्ल करने का प्लान है। मुझे पुलिस वालों से, मैं फिर से कह रहा हूं, ये पुलिस इस वक्त डरी हुई है, क्यों, नाम तो उनका पड़ जाना है, नाम मालूम अफराद का तो नाम आना ही नहीं है। तो उन्होंने, पुलिस वालों ने मुझे आके कहा कि खान साहब यहां से चले जाए। कोई कहता जी आजाद कश्मीर में आपकी गवर्नमेंट है, उधर चले जाए। कोई मुझे कहता कि आपकी गिलगित बल्तिस्तान में गवर्नमेंट है, उधर चले जाए। वो खौफजदा है, देखिए। और फिर अच्छा, फिर मजाया खेस बात क्या है, फैसला किया जी कि वो एक GIT बनेगी। GIT कौन बनाएगा? GIT वो लोग बनाएंगे जो मुझे कत्ल करना चाहते हैं। अभी तक पहले ये तो पूछेंगे, जो GIT मेरे ऊपर बनी हुई थी उसको तबाह किसने, सेबोटाज किसने किया? क्या हुआ कि वो जो GIT के फाइंडिंग्स थी उसका रिकॉर्ड किधर से गायब किया गया? क्यों ऑफिसर्स बदले गए? क्यों जैसी ये केयरटेकर गवर्नमेंट आई वो GIT को डिसबैंड किया गया और वही ऑफिसर जो सेबोटाज, उनको ऊपर बढ़ा दिया जो सेबोटाज करना चाहते थे, जिनके ऊपर प्रोसिक्यूटर जनरल ने कहा कि इनके ऊपर कार्रवाई करो कि उन्होंने GIT को सेबोटाज किया, उन्हीं को इन्होंने आके ऊपर बैठा दिया। और अब वही लोग एक और GIT बनाएंगे ये इन्वेस्टिगेट करने के लिए। मैंने तब भी कहा था, मैं आज भी कह रहा हूं, अगर GIT बनाने आप सीरियस हैं, चीफ जस्टिस के नीचे बनाएं, और हमें किसी के ऊपर कॉन्फिडेंस नहीं है। इस गवर्नमेंट के अंदर वो लोग बैठे हुए हैं जिन्होंने पहले भी मुझे कत्ल करने की कोशिश की, अब फिर करेंगे, मैं और बार बार कह बैठा हूं कि करेंगे, क्योंकि उनको खौफ ज्यादा है कि कहीं इमरान खान आ गया तो हमारा एहतसाब हो जाएगा। इस खौफ से ये सारे ड्रामे हो रहे हैं यहां, ये जो सारी ये तैयारी की जा रही है कि जनाब एक और हमला करें। लेकिन मैं आज अपने सारे लोगों को कहना चाहता हूं, देखिए मेरे कारकुनों को भी आपको मैसेज देना चाहता हूं, अपनी कौम को मैसेज देना चाहता हूं। देखिए पहले तो मैंने कभी ये, मुझे कहते नहीं जी आजाद कश्मीर चले जाओ, मेरा ये ईमान का हिस्सा है, जब अल्लाह ने फैसला कर लिया इस दुनिया से जाना है, चाहे मैं वो आजाद कश्मीर चला जाऊं, चाहे मैं जिधर मर्जी चला जाऊं, कोई नहीं रोक सकता। ये कुरान के वाज़े लिखा हुआ है, जंगे खंदक और मेरे ख्याल में जंगे बदर के बाद भी ये आयतें ये थी कि आप मौत से नहीं भाग सकते। सो मुझे कोई मैं तो अल्लाह पे ईमान रखता हूं, मेरा तो है ही नसबुलैनी, या कनाब दो या कनस्ताई, मैं तो उसके ऊपर उसकी उससे मदद मांगता हूं। लेकिन मैं अपनी सारी कौम को भी आज कहना चाहता हूं कि देखिए, अगर आप इस मुल्क को हकीकी तौर पे आजाद करना चाहते हैं तो आप सबको कुर्बानियां देनी पड़ेंगी। कभी भी आजादी कुर्बानियों के बगैर नहीं मिलती। जो छोटा सा तबका कब्जा करके बैठ जाता है, चाहे वो बैरूनी ताकत हो, चाहे आपके अपने कब्जा ग्रुप हो जो ऊपर बैठ गए हैं, ये इतना ज्यादा फायदा उठा रहे हैं इस करप्ट सिस्टम से। लोग तो लाइनों में लग के आटे की लाइनों में मर रहे हैं, लेकिन इनके पास जो, एक तो इनके अरबों रुपए के केसेस माफ हो रहे हैं,
और मजीद और पैसे बनाने की इनकी अपॉर्चुनिटीज है। पैसा इनका बाहर पड़ा है, मुल्क डूबता है, इनको फर्क नहीं पड़ता। इन अगर आपका किसी का ख्याल है कि ये जो कब्जा ग्रुप आराम से छोड़ के चला जाएगा, गलत फहमी में ना रहे। आजादी के लिए कुर्बानी और जद्दोजहद देनी पड़ती है। आप सबको मैं आज कह रहा हूं कि मैं तो तैयार हूं, मैं इसको जहाज समझता हूं, मैं पॉलिटिक्स नहीं समझता। मैं तो तैयार हूं, जो अल्लाह ने फैसला करना है, लेकिन मैं तो यहीं बैठा रहूंगा जमान पाक में। जिसने आना है यहां आके मार दे, लेकिन मैं यहां से नहीं जाने लगा। और मैं आप सबको ये मैसेज देना चाहता हूं। देखिए, ये खौफ जो है ना, ये फैलाया जा रहा है, ये लोगों को पकड़ दकड़ और ये और वो और जलील करने की कोशिश कर रहे हैं, ये अपने आप को जलील कर रहे हैं। आपने किसी ने इससे खौफजदा होके अपनी आजादी की तहरीक से पीछे नहीं हटना, क्योंकि ऐसा मौका शायद आए ना। जो इस वक्त कौम खड़ी होगी और जो शऊर आ गया कौम में, जो हमारे नौजवान आज खड़े हो गए हैं, आपने अब इससे पीछे नहीं हटना। ये तहरीक उधर पहुंचेगी जिधर हम अपने आप को ऐसे एक वो पाकिस्तान बनेगा जिधर हमें कोई खौफ नहीं होगा कि हमारे ऊपर कोई जुल्म कर सके, जिधर हमें सारों को कमजोर से कमजोर को पता होगा कि किसी ना कचहरी में, ना थाने में, ना किसी पटवार खाने में कोई उसके ऊपर जुल्म नहीं कर सकता, ना कोई नामालूम अफराद आके उसको रात को उठा लेंगे, क्योंकि हम आजाद होंगे, क्योंकि कानून हमें प्रोटेक्शन देगा। तो मैं जो आपकी असल जो एंड में आने लगा हूं, आपने इससे किसी से नहीं घबराना, कौम ने खड़े होना है, हमने अपनी आजादी के लिए आखिरी खून के कतरे तक हमने लड़ना है, हमने पुरमन तरीके से मुकाबला करना है। और जो मेरा मीनारे पाकिस्तान का जलसा है, जो कल शाम को इंशाल्लाह, कल रात को इशा के बाद, तरावी के बाद जो है इंशाल्लाह हम मीनारे पाकिस्तान में जलसा करेंगे, मैं आपको अपने हकीकी आजादी का पूरा रोड मैप बताऊंगा। मैं आपको बताऊंगा कि हमने कैसे इस अजाब से निकलना है, हमने कैसे अपने मुल्क को ये जो दलदल में हम फंस गए हैं, जो बुरे हालात है, हमने कैसे निकलना है इससे। मैं इंशाल्लाह आपको अपना पूरा प्लान भी दूंगा। जो भी कहते हैं जी बारिश होगी, हमें कोई बारिश बुरिश की फिक्र नहीं है। कौम ने इस तरह निकलना है कि आपने पैगाम देना है उन लोगों को जो हमारी आजादी खत्म करके बैठे हुए हैं, कि एक जिंदा कौम है। लाहौर के लोगों को मेरा खास तौर पे पैगाम है कि देखें, तहरीकें जो लाहौर से शुरू होती हैं वो सारे पाकिस्तान में फैल जाती हैं। मेरे सामने 1970 में लाहौर में तहरीक शुरू हुई थी, आज भी वो वक्त आ गया। लाहौर के लोगों, आपने निकलना है और आपने पूरी तरह मीनारे पाकिस्तान में मेरे साथ कल मेरी पूरी तकरीर सुननी है। ये मेरा पहली बार मैं कौम के सामने तकरीर करूंगा, ये पहली दफा होगा इस साल। ये इस साल का मेरा पहला जलसा होगा, इसमें मैं चाहता हूं कि आप भरपूर तरीके से शिरकत करें। और आप जो मैं आपको रोड मैप देने लगा हूं हकीकी आजादी का, और हमने कैसे अपनी मायशत को इस दलदल से निकालना है, आपने सब ने आके और उसमें शिरकत करनी है। सारे लाहौर को मैं फिर कह रहा हूं, इन्होंने हर किस्म की रुकावटें डाल ली हैं। ये पकड़ दकड़ भी लोगों की इसलिए कर रहे हैं कि लोग ताकि डरे, ताकि लोग आए ना, ताकि हमारे कारकुनों को पकड़ेंगे तो लोग पहुंचेंगे नहीं। कोई फर्क नहीं पड़ता। आपने इस जालिम और इस वो सोच जो के जो मुल्क को समझती है कि हम भेड़ बकरियां हैं, इसको शिकस्त देने के लिए आपने सब कल निकलना है। और इंशाल्लाह तरावियां के बाद रात के 9 बजे इंशाल्लाह फिर हम आप सबसे मीनारे पाकिस्तान में मुलाकात होगी। पाकिस्तान जिंदाबाद।